ਪਹਿਲਾਂ ਝਗੜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕੁੱਟਮਾਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਆ ਕੇ। ਤੁਸੀਂ ਆਰੋਪ ਲਗਾਏ ਸੀ ਕਿ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਆ ਕੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਪਕੜੇ ਗਏ, ਕੀ ਸਟੇਟਸ ਹੈ ਉਸ ਕੇਸ ਦਾ? ਅੱਜ 6 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਵੀ ਥਾਣਿਓ ਮੈਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕੇ ਸਰਪੰਚ ਹਰਸੰਗ ਸਿੰਘ ਤਖਤ ਮਦਰਬ ਬਦਮਾਸ਼ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਪੀਟਾ ਗਿਆ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਸਰਪੰਚ ਕੀ ਉਂਗਲ ਟੁੱਟ ਗਈ। DSP ਆਨੇ ਕੇ ਬਾਦ ਉਨਕੇ ਸਮਤਾ ਕਰਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾਉਣੇ ਕੇ ਲਈ ਭੇਜਾ ਗਿਆ। ਪਰ ਯਹਾਂ ਗਨੌਰ ਹਲਕੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ MLA ਰਹੀ, ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ, ਉਨਕਾ ਭਤੀਜਾ, ਦੋਨੋ ਵਹਾਂ ਪਰ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪਹੁੰਚੇ ਥਾਣੇ ਮੇਂ। ਇਨਕੇ 40-50 ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਥੇ। ਉਹਨੇ ਬੋਲਾ ਵੀ ਹਰ ਸੰਗਤ ਕੋ ਮਾਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਿਗੜੂੰਗੀ। ਕੌਣ ਕਹਤੀ? ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ, ਜੋ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕੀ ਪੂਰੇ ਵਿਧਾਇਕ? ਹਾਂਜੀ ਵਿਧਾਇਕ ਜੀ। ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆ ਜਾਓ, ਆਪਕਾ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਿਗੜੇਗਾ। MLA ਸਾਹਿਬ ਇਸਕੋ ਕਿਆ ਕਹੇਂਗੇ, ਜੰਗਲ ਰਾਜ? ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਰਸਤੇ ਮੇਂ ਫਿਰ ਉਸਕੋ ਰੋਕ ਕੇ ਪਿਟਾ ਗਿਆ। ਉਸਕਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਹਮਾਰੇ ਫਿਕਸਿੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਣੀ ਪਰਨੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਕਾ। ਮੈਂ ਉਨਕੋ ਬੋਲਾ ਆਪ ਫਟਾਫਟ ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਂ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਵਹਾਂ ਆਪਕੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਛੇੜ ਸਕੇ, ਕਿ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ ਜਾਏਂਗੇ। ਹਮਨੇ ਤੋ ਆਪਣੇ ਭਰੋਸੇ ਕੇ ਸਾਥ ਉਸਕੋ ਭੇਜ ਦੀਆ। ਪਰ ਜੋ ਵਹਾਂ ਪਰ ਜਾ ਕੇ ਹੋਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਸਟੋਰੀ ਕਹਾਣੀ, ਇੰਨੀ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ। ਜਦ ਮੈਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਂ ਪਹੁੰਚਾ, ਮੈਂ ਉਸਕੋ ਦੇਖਾ ਵੀ ਕੈਸੇ ਗੰਡਾਸੀਓ ਕੇ ਸਾਥ ਉਸਕੋ ਪਿਟਾ ਗਿਆ, ਮਾਰਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਉਨਕੇ ਸਾਥੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸਕੋ ਛੋੜੋ ਨਾ, ਸਿਰ ਮੇਂ ਗੰਡਾਸੀ ਮਾਰੋ ਤਾਂ ਮਰੇਗਾ। ਉਨਕੀ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਥੇ। ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਗਗਨਜੀਤ ਬਿਚੋਲੀ, ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕਾ ਅਧਿਕਸ਼ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਮੁਟਸਰਾ ਵਹਾਂ ਪਰ ਗਏ, ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਕੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਗਏ, ਮੇਰੀ ਲੱਤੇ ਕਾਂਬਣੇ ਲੱਗ ਗਏ ਵੀ ਇਤਨੀ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ। 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਹਮਨੇ ਕੁੱਟ ਖਾਈ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਸੇ, 3 ਸਾਲ ਅਬ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇੰਨੀ ਦੁਰਦਰਸ਼ਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲੋਂ ਕੀ, ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ ਕੇ ਰਾਜ ਮੇਂ ਹਮਾਰੇ ਸਰਪੰਚੋਂ ਕੋ ਕੈਸੇ ਥਾਣੇ ਮੇਂ ਪਿਟਾ ਗਿਆ, ਕੈਸੇ ਰੋਡ ਪੇ ਰੋਕ ਕੇ ਪਿਟਾ ਗਿਆ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਗੰਡਾਸੀਓ ਕਿਰਪਾਨੋ ਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਹੌਸਲੋ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਆ, ਯੇ ਤੋ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਕਹਾਣੀ। ਇਸਮੇਂ ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਸਿਰ ਵੀ ਝੁਕਤਾ ਹੈ ਵੀ ਹਮ ਲੋਕ ਯਹਾਂ ਕੇ MLA ਹੈ, ਵਿਧਾਇਕ ਹੈ, ਕਿਆ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਇਨਸਾਫ ਦੇਂਗੇ? ਕਿਆ ਲੋਕ ਹਮਾਰੇ ਪੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰੇਂਗੇ? ਵੀ ਹਮਨੇ ਉਨਕੋ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ ਭੇਜਾ, ਵਹਾਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਗੰਡਾਸੀਓ ਕਿਰਪਾਨਾ ਸੇ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਕਹੂੰਗਾ, ਜਬ ਮੈਂ ਉਨਕੋ ਦੇਖਾ ਮੇਰੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਗਏ ਵੀ ਇਤਨੇ ਜੈਸੇ ਉਸਕੋ ਸਿਰ ਮੇਂ ਮੱਥੇ ਮੇਂ ਉਸਕੀ ਆਂਖ ਐਸ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਡੰਗਰ ਕੋ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਮਾਰਤਾ ਹੈ। ਜਾਂ ਹਮਨੇ ਵਹਾਂ ਸੇ ਜੋ ਸੀ ਕੈਮਰੇ ਲਗਾ ਹੋਇਆ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ, ਉਨਕੀ ਉਹ ਦੇਖਾ ਕੈਸੇ ਕਿਰਪਾਨੋ ਕੇ ਸਾਥ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੈਸੇ ਉਨਕੇ ਹੌਸਲਾ ਬੜਾ ਹੈ। ਜੋ ਲੋਕ ਵਹਾਂ ਵਰਤੀ ਥੇ, ਲੇਡੀ ਥੀ, ਆਪਣੇ ਗੁਲੂਕ ਉਸਕੀ ਬੋਤਲ ਹੱਥ ਮੇਂ ਉਠਾ ਕੇ ਉਤਾਰ ਕੇ ਭਾਗੇ ਬਾਹਰ। ਜੋ ਵਹਾਂ ਕੁਛ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਖੜੇ ਥੇ, ਕੁਛ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਖੜੇ ਥੇ, ਕਿਸੇ ਕੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ, ਬੜੀ ਛਡਾ ਦੇ ਉਨਕੋ। ਇਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਮਰੇ ਬੰਦ ਕਰੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਕੋਈ ਹਮਾਰੀ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੇਗਾ ਉਸਕੋ ਵੀ ਐਸੇ ਕਾਟੇਂ। ਪਰ ਕਿਸਮਤ ਅੱਛੀ ਥੀ ਜੋ ਵਹਾਂ ਕੈਮਰਾ ਲਗਾ ਥਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਮੇਂ, ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਉਨਕਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਸਕੇ ਔਰ। ਉਹ ਸਾਰੀ ਮੂਵੀ ਬਣ ਗਈ, ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਥੇ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਥੇ। ਆਜ ਤੱਕ ਯਹਾਂ ਕੋਈ ਕੁਛ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹੂੰਗਾ, ਕੋਈ ਕਹਿਤਾ ਹੈ MLA ਨੇ ਬੋਲਾ 307 ਕਾ ਪਰਚਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਨਕੀ ਲੇਡੀ ਉਠਾ ਲਿਆਓ। ਮੇਰੇ ਸੇ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦੇ ਦਿਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਜੋ ਕਿਰਪਾਨੇ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅੱਜ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਮੇਂ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਹਮਾਰੇ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪੜੇ, ਤਾਂ ਉਨਕੀ ਲੇਡੀਓ ਕੋ ਕੌਣ ਪਕੜ ਦੂਗਾ? ਮੇਰੇ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਕੜੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਅਭੀ ਤੱਕ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਪਕੜਿਆ ਗਿਆ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਕੜਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ, ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਥਾ ਪਕੜ ਲਿਆ। ਕਿਆ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਕੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਾ ਦਬਾਓ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ, ਅਭੀ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਾ ਰਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਾਂਗਰਸ ਕਾ ਤੋ ਰਾਜ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਥਾਣੇ ਮੇਂ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਮੇਂ ਅਫਸਰ ਲਗੇ ਹੈ, ਸਭ ਉਨਕੇ ਬੰਦੇ ਹੈ। ਅਫਸਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ? ਅਫਸਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜ ਹੀ ਅਫਸਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਬਾਹਰੀ ਹੈ? MLA ਸਾਹਿਬ ਰਾਜ ਉਨਕਾ ਹੈ। MLA ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਿਵਾਰਨ ਕਮੇਟੀ ਮੇਂ 4 MLA ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਕਈ ਮੁੱਦੇ ਉਠਾਏ, ਜਿਸਮੇਂ ਕਾਕਾ ਰਜਿੰਦਰ ਸਮਾਨਾ ਸੇ MLA ਹੈ, ਉਨ੍ਹੋਨੇ ਆਰੋਪ ਲਗਾਏ ਕਿ ਉਨਕੀ ਫੋਨ ਟੈਪਿੰਗ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਟੈਪਿੰਗ ਹੋਤੀ ਨਹੀਂ, ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ।
होती नहीं हो रही है, उसको सीए इंस्पेक्टर ने जो उसका साथी है जो उसका पीएस ने कोई फ़ोन किया उसको लियान के सुना रहे हैं एमएलए साहब को भी आपके बंदे ने ये मेरे को फ़ोन किया, ये मैं इसको टेप किया है, ये क्या हो रहा है? ये अपने बॉस को एसएसपी को खुश करने के लिए जो हमारे कोई घर का आदमी फ़ोन करता है या हमारा कोई बेटा कर दे या हमारे पीए करते ये सभी की रिकॉर्डिंग करते हैं। इसका मतलब आपकी भी रिकॉर्डिंग हो रही है? बिल्कुल हो रही होगी, जब उनकी हो रही है मेरी क्यों नहीं होगी? अकाली दल कहता है कि सीबीआई जांच कर होनी चाहिए इस केस को लेकर, क्या लगता है? सीबीआई जांच की कैप्टन मंदिर से जांच करे, सीबीआई क्या करेगी? जो पंजाब सरकार करे, सीबीआई को तो लटकाने वाला केस है, सीबीआई क्या जांच करेगी? ये तो पंजाब सरकार करेगी। कैप्टन साहब बाहर गए हुए हैं, हमने जो हमारा अध्यक्ष है साधु सिंह यहाँ का प्रधान है उनको सारा बता दिया, सारा कुछ उसके सामने हुआ, सारी मीटिंग में हुआ, कहीं पर्दे में काम नहीं हुआ, सारे जिले के अफसर वहाँ बैठे थे। जो हमारे साथ हो रहा है एक एक चीज, कैसे पटियाले में करप्शन हो रही है, कैसे अफसर लगाए जा रहे हैं, इनको कौन लगा रहा है, क्या लेके लगाया जा रहा है, इसका कोई पता नहीं लगा। एक कैप्टन साहब आएंगे, सारी बात उनको बताएंगे, फिर इसका सुधार होगा। जो करप्ट अफसर हैं पटियाले जिले में लगे हुए, जिला डिस्ट्रिक्ट किसका है, कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ से एमएलए हैं, महारानी प्रनीत कौर जो उनकी वाइफ है वो यहाँ से एमपी है, बरमिंद्रा जी जो सेकंड वजीर हैं ये पटियाले के यहाँ से एमएलए जीते हुए हैं, साधु सिंह धर्मसोत जो यहाँ से वजीर हैं वो यहाँ के हैं, 7 एमएलए कांग्रेस के हैं, हम 4 एमएलए जो उधर मीटिंग में बैठे थे। कोई अफसर जिसको हम फोन करते हैं वो कहते हैं हम तो अपने बॉस को के बिना कहे कोई काम नहीं करेंगे, अपने बॉस के हमने तो अपने बॉस ने लगाया हुआ है, बॉस कौन है उनका ये परमात्मा जानता है कौन बॉस है। एमएलए साहब राजपुरा में कुछ ड्रग्स पकड़ी गई थी उसको भी खोजबूर कर दिया गया। एमएलए साहब ने क्वेश्चन उठाया बीसीआई में इतनी गोली फटी गई, 2 दिन बंदे बैठाए रखे, उनको छोड़ा क्यों गया, क्या एडजस्टमेंट उनसे क्या लिया गया? नशे की गोलियां थी और कोई खाने की गोली थी, मिट्टी गोली थी, नशे की थी, नशे की गोली पकड़ी गई और वो भी बड़ी क्वांटिटी में, 1 लाख गोली पकड़ी गई, उसको छोड़ने के लिए इन्होंने पता नहीं क्या बात की। एक तो कहते हैं हमने नशा खत्म कर दिया, ये जो लाख लाख गोली आ रही है ये कौन मंगा रहा है, ये कौन मंगा रहा है? आम लोग तो नशा नहीं बेच रहे, अब ये नशा कौन बेच रहा है? इसकी पड़ताल तो करनी पड़ेगी, तभी हम कहेंगे। किसी ने मेरे को बोला, आपने बोला जंगल राज है, मैं कहा जब मैं हॉस्पिटल में गया मैं देखा भी हमारे साथी ऐसे काट दिया कि ये हालात हुए, मैं बिल्कुल ही होश उठा बैठा था उस टाइम, मेरे को ये नहीं पता मैं क्या बोला हूँ। एमएलए साहब गुस्से में था, मेरे को पता ही नहीं भी, मैं पहले भी जब इनकी सरकार थी मेरे साथियों को पीटा गया, मेरे पे पर्चा दिया गया, मेरे को दवाई तक नहीं लेने, हवा लेने बंद कर दी गया, मेरी बेटी, मेरा बेटा, मेरी वाइफ, मेरी माँ, मेरे भरा, पूरा परिवार हमारा, हरदयाल सिंह खम्बोज एमएलए मेरे कोटू साहब उनका पूरा परिवार थाने के दरवाजे पे 11 बजे तक बैठे रहे रात को, इन्होंने मेरे को दवाई तक नहीं लेने दी। जो मेरे साथी थे उनकी टांगे तोड़ी गई, गिट्टे तोड़े गए, उनको हॉस्पिटल में भर्ती नहीं किया गया, मैं पटियाले कोठी में रख कर उनका इलाज कराया। तो 7 साल 3 पर्चे मेरे पास चले, मेरे साथियों में 25 बंदे मेरे साथ थे, जो हमारे एमसी साहब से रचना उनके पूरा परिवार, उनकी लड़की, उनकी बेटी हैं, सभी की टांगे तोड़ी गई, इलाज प्राइवेट कराना पड़ा। आज तक उल्टा हमारे बंदे को पर्चा दर्द हो रहा है, पहले भी हमारे पीटते रहे हमारे को 10 साल, कोई हमारी हिम्मत नहीं पड़ती किसी थाने के बाहर को निकल भी जाएं गेट के ऊपर। आज इनके इतने हौसले बुलंद, हमारी सरकार हो तो हमारे को आके पीटें, ये देख लो किसकी सरकार है, क्या हमारे साथ हो रहा है। इसमें ये समझेंगे कि पकड़ ढीली है, कंट्रोल नहीं है मुख्यमंत्री का। मेरा कहने का मतलब आप बहुत सूझवान हो, आप सारा दिन हर पार्टी के साथ आपका वास्ता रहता है, हमारे से आप ज़्यादा जानते हो। ये तुम देखो किसकी डील है, ये शिकंजा टैट हुए अफसरों को भी सख्ताई हुए भी, जो यहाँ करेगा जैसे अकाली दल में सख्ताई होती थी, कोई कांग्रेसी फर नहीं मरता था पंछी भी उनके बिना। आज हमारे सरपंचों को कुटा जा रहा है, आज हमारे वर्करों को कुटा जा रहा है, फिर भी कोई सुनाई नहीं हमारी। आज एक हफ्ता हो गया कोई बंदा नहीं पकड़ा गया, इनकी फोटो है, उल्टा हमारे बंदे को दबाया जा रहा है, इनकी लड़के उठाएंगे जी। मैं बोल रहा हूँ आपके रहें, आप बहुत सूझवान हो, आपके चैनल बड़े अच्छे हैं, हर खबर गांव को पहुंचाते हैं,
जो कहते हैं भी इन्होंने इनको डंगरों को चारा नहीं पहने दिया, आप वहाँ जाके देखो इनके पूरे परिवार घर पे हैं, किसी को छेड़ा नहीं गया, इनकी जनानी घर पे हैं, किसी को सख्ती से कोई कहा नहीं गया। जे थोड़ी पुलिस इनके परिवारों पे सख्ती करती वो बंदे पेश होते आते। एक हफ्ता हो गया भाई साहब, कृपानों के साथ बंदे काटे गए, उनके सामने फोटो है, इन्हें भी गलत नाम लिखा दिए जी, ये गलत है कि इतने बंदे नहीं थे, इतने थे, वो तो सारा कुछ सामने दिख रहा है, सारे चैनलों वाले ने दिखाया, जिसके सामने फोटो है, कृपान मार रहा है, गंडासा मार रहा है, आज तक उसको पकड़ा भी नहीं गया। उल्टा वो लोग अपने कोई कहते हैं भी यहाँ भर्ती हो गया पटियाले आके, ब्लेड मारा पिठ पे, मेरे को गंडासी मारी, वो बंदा सामने दिख रहा है, उसको कोई खून नहीं, जब उसको गंडासी मारा है वही बंदा उल्टा आके भर्ती हो गया। ये हमारा सिस्टम चल रहा है, लॉ एंड ऑर्डर है जो हमारे पटियाले शहर का है। एमएलए साहब, जो मुद्दे उठाए गए थे शिकायत निवारण कमेटी में आप द्वारा प्रशासन के खिलाफ, वो अभी तक वहीं खड़े हैं, उनके ऊपर कोई कार्रवाई हुई? जो समाना में इंस्पेक्टर के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए बोला था वो बदला गया, वो स्टेटस क्या है? मेरी बात सुनो, स्टेटस तब हो कोई हमारी सुनाई हो, राज पर समाने से बदला, 90 मंत्री जी के हल्के में लगा दिया, उसके प्रमोशन कर दी, एक एमएलए के हल्के से उठा के मंत्री के हल्के में लगा दिया, उसका क्या बिगड़ा? मैं तो कहता हूँ इनकी पूरी तवदीस होनी चाहिए, कोई अच्छा एसएसपी, कोई अच्छा अफसर ईमानदार, जो जो अच्छा पंजाब का आईपीएस अफसर है उनसे इंक्वायरी कराई जाए, जो इन पर गंभीर दोष लगे हैं इनकी पूरी इंक्वायरी करा के, जैसे उन्होंने फोन टेप किए, जैसे कहीं से पैसे लिए, कहीं से नशा छोड़ा गया, इनका हालात क्या है, हम इंक्वायरी बैठे हम लोग वहाँ जाएंगे, अपने बयान लिखाएंगे, उसकी इंक्वायरी करें हमारे सामने बैठा के। हम तो कहते हैं सच का साथ, दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए, तभी ये सरकार कामयाब होगी, नहीं तो ये जो अफसर हैं जो पहले 10 साल जिन्होंने गुंडा नाच किया पंजाब में,